स्पूकी ब्लॉग में गाइस, आप लोग कैसे हो? आई होप आप लोग अच्छे हो गए, मस्त हो गए। दोस्तों आज मैं आया था थोड़ा टहलने के लिए, तो सोचे कि थोड़ा सा कुछ इन्फॉर्मेशन दे दें। सीआरपीएफ मिनिस्ट्री हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्री वाले और एस्टोने वाले जो छात्र हैं उनके लिए कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस है, क्योंकि इस नोटिस में जो लिखा गया था वो अभी नोटिस डाउनलोड नहीं कर पाए हैं, और डाउनलोड कर आपको टेलीग्राम पर दे देंगे। बट इन्फॉर्मेशन इसमें ये था कि कल एडमिट कार्ड सबका आउट होने वाला है और कल सबका एग्ज़ाम सेंटर मालूम पड़ जाएगा। मालूम आपको बस 2 से 5, 15, 5, 20 5 दिन का समय मिलेगा स्टडी करने के लिए। सो दोस्तों आप लोग कैसे स्टडी करेंगे इसका स्ट्रेटजी हम बताने जा रहे हैं। दोस्तों आप मैथ में टोटल 18 चैप्टर है। 18 चैप्टर में आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है। मेन चैप्टर जो है आपका परसेंटेज हो गया, प्रॉफिट लॉस हो गया, डिस्काउंट हो गया, CISI देख लीजिएगा, एवरेज देख लीजिएगा, एंड रेशियो प्रोपोर्शन देख लीजिएगा, और नंबर सिस्टम क्वेश्चन देख लीजिएगा, LCM LCF देख लीजिएगा, क्योंकि इसी में ज़्यादातर क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं, बनते हैं। इसके अलावा जो क्वेश्चन बनेंगे वो थोड़ा बहुत कभी काल किसी में आ सकते हैं, लेकिन ये जब 100% आपको 15 क्वेश्चन श्योरली इसी टॉपिक से उठाएगा। तो दोस्तों आप उसको देख लीजिएगा, और उसको देखने के बाद फिर रीजनिंग में आप सिलोजिज्म वगैरह पढ़ लीजिएगा, थोड़ा सा उसको डाइस वगैरह देख लीजिएगा, और कोडिंग डिकोडिंग का 100% क्वेश्चन आएगा इसमें श्योरली है। तो दोस्तों कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन भी आप देख लीजिएगा, और फिर हिंदी में पूरी टॉपिक पढ़िएगा। हिंदी में इम्पोर्टेंट टॉपिक यही है कि सबको नहीं आता है, वो अलंकार हो गया, रस हो गया, छंद हो गया, इसका टॉपिक देख लीजिएगा। कुछ विलोम शब्द, परिवाची, मुहावरा, ये सब क्वेश्चन कि रिपीटेड होते हैं हमेशा, हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, तो इसको थोड़ा देख लीजिएगा। तो दोस्तों आप अच्छे से मन से पढ़ाई कीजिए, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि इस बार ज़्यादा मेरिट नहीं जाएगा। सब लोग बोलते हैं कि ये हाई मेरिट जाएगा, वो हाई मेरिट जाएगा। क्योंकि हाई मेरिट ना जाने का कारण है दोस्तों, क्योंकि इसमें यही है कि मतलब जो बंदा थोड़ा 50, 60 समथिंग आएगा ना क्वेश्चन, जो बंदा 60 क्वेश्चन करके आएगा उसका सिलेक्शन 100% आएगा, क्योंकि इसका जो टाइपिंग होती है काफ़ी टफ होता है। इसका टाइपिंग जो भी निकाल लेता है उसी का सिलेक्शन होता है। ये कोई 90% भी ला करके उसका टाइपिंग ना निकाल पाए तो उसका सिलेक्शन नहीं होता है। तो दोस्तों 50+ जिसका रहेगा उसको सबको टाइपिंग करने का मौका मिलेगा, और 60 समथिंग रहेगा तो सब आपको सिलेक्शन भी श्योरली हो जाएगा टाइपिंग निकालने के बाद। तो दोस्तों मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट कर जरूर बताइएगा, और जो इन्फॉर्मेशन दी है उसके बारे में ध्यान दीजिएगा। पढ़ाई में ज़रूर मेहनत कीजिए दोस्तों, क्योंकि पढ़ाई ही एक ज़रिया है जो कि आपको शिखर तक पहुंचा सकता है। तो दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।